द चैनल गाइस। आज हम लेके आए हैं XUV 700 AX7L वेरिएंट है हमारे पास, डीजल इंजन के साथ और मैनुअल ट्रांसमिशन। ये गाड़ी को 13,000 किलोमीटर ये चल चुकी है गाड़ी। इसका ओनरशिप रिव्यू लेके आए हैं। सेकंड इसकी मेजर सर्विस हो चुकी है ऑयल चेंज वाली। तो क्या अच्छाइयाँ हैं इस गाड़ी में, क्या बुराइयाँ हैं, क्या ऐसे एस्पेक्ट्स है जिसमें आउटशाइन करती है अपने कंपटीशन को, है ना, और क्या ऐसी चीज़ें हैं जिसमें रेंज ऑफ इम्प्रूवमेंट है, इन सब के बारे में हम बात करेंगे। तो सबसे पहले AX7L वेरिएंट है, ये टॉप वेरिएंट है। इसमें क्या क्या चीज़ें एक्स्ट्रा आती है, इसमें 360 कैमरा आता है जो कि आप यहाँ से देख सकते हैं। यहाँ पे है दोनों साइड मिरर्स के नीचे कैमरा लगे हुए हैं और एक रियर में कैमरा है जिसकी सहायता से पूरा 360 इमेज देता है। 18 इंच इसमें अलॉयज आ जाते हैं, है ना, 235 साइज के टायर के साथ। कीलेस एंट्री है AX7L वेरिएंट में एक्स्ट्रा, और सोनी का आप ये 3D सराउंड सिस्टम देख सकते हैं जो ये AX7L वेरिएंट में ही आता है। यहाँ पे आप सोनी की बैजिंग भी देख सकते हैं इस जगह पे। वाइट इंटीरियर्स के साथ आती है पूरी गाड़ी है। पीछे की सीट्स अगर रिक्लाइन कर देते हैं, 4 लोग ट्रैवल कर रहे हैं तो काफ़ी अच्छा इसमें स्पेस मिल जाता है। और एक इस गाड़ी का मुझे सबसे अच्छा एक ये प्रोविज़न लगता है जो इसमें दे रखा है कि कहीं पे भी एक अच्छा व्यू है, कुछ है, तो आप गाड़ी से उतर के और यहाँ पे बैठ के एक अच्छा व्यू का नज़ारा ले सकते हैं। कुछ आप स्नैक्स है आपके पास, आप बैठ के अच्छा एंजॉय कर सकते हैं। अब एक इसमें इंटीरियर में स्पेस दिखा देंगे। इसकी सीट्स को रिक्लाइन पुल कर देते हैं ज़रा वापस अपने पोजीशन पे, रूट को क्लोज कर देते हैं। ये इसमें ये भी फीचर आता है जिससे कि आप सीट को यहीं से आगे कर सकते हैं। ये सीट हमने टम्बल फोल्ड कर ली। लास्ट रो में जाके स्पेस दिखा देता हूँ आपको। ये अभी रिक्लाइन है पोजीशन पर, तो देखिए इसमें तो मैं आ नहीं सकता हूँ, है ना। इस वाली को भी एक बार हाइट भी देखिए, मेरे जैसे आदमी के लिए काफ़ी दिक्कत है पीछे बैठना, तो स्ट्रिक्टली दिस स्पेस इज फॉर किड्स ओनली। गेटिंग इन एंड गेटिंग आउट फ्रॉम द थर्ड रो इज अ बिट ऑफ अ हैसल फॉर जो लंबे लोग हैं 6 फुट के ऊपर या उसके अराउंड। रियर सीट में इसकी स्पेस बहुत अच्छा आता है, रिक्लाइन का भी ऑप्शन मिल जाता है यहाँ पे। और जो मैंने जितना 13,000 किलोमीटर इस गाड़ी में मैं रहा हूँ, इसके साथ मैं ट्रैवल किया है, दिस इज द मोस्ट स्पेशियस एंड कंफर्टेबल सीट टू बी इन दिस कार इन माय ओपिनियन। बात करते हैं अब इसके इंजन परफॉर्मेंस की। 2.2 लीटर का डीजल इंजन आता है इसके अंदर जो 182 bhp की पीक पावर और 420 न्यूटन मीटर का टॉर्क बनाता है 3,500 RPM की रेव रेंज में। काफ़ी केपेबल इंजन है इस गाड़ी के हिसाब से। 182 bhp के पावर को कंपनी ने 3 मोड्स में डिवाइड कर रखा है, जिप, जैप, जूम, और एक कस्टम मोड भी है जो आप अपने हिसाब से जिसको ट्यून कर सकते हैं। पीक पावर पे ये गाड़ी लमसम 204-205 की स्पीड तक अचीव कर लेती है, जिसका अलग वीडियो चैनल में पड़ा हुआ है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऊपर उसका लिंक आ रहा होगा, आप क्लिक करके उस वीडियो पे भी जा सकते हैं। तो बात करते हैं अब ओनरशिप एक्सपीरियंस के बारे में। जो पिछले 8 महीने और 13,000 किलोमीटर इस गाड़ी के साथ मैं रहा हूँ, उसमें क्या एडवांटेजेस एंड क्या डिसएडवांटेजेस है इस गाड़ी के। एक्सटीरियर की बात करते हैं। गाड़ी का ग्राउंड क्लियरेंस मुझे बहुत अच्छा लगा। मैं इसको बहुत ख़राब से ख़राब टेरेन में और दुर्गम से दुर्गम स्थिति की रोडों में लेके गया, लेकिन अभी भी आप देख सकते हैं, अगर नीचे कैमरा दिखा पा रहा हूँ, कहीं पे भी आपको मार्क्स नहीं दिखेंगे। इसका मतलब गाड़ी कहीं से भी लड़ी नहीं, और इसका अप्रोच एंगल अच्छा है इस गाड़ी का, है ना। इट इज़ नॉट अ 4x4 व्हीकल, पर जिस हिसाब से गाड़ी बनाई गई है उस हिसाब से अच्छा ग्राउंड क्लियरेंस, अच्छा अप्रोच एंगल कंपनी ने इसमें दिया। बात करते हैं गाड़ी के हेडलाइट्स के बारे में। तो मेरे हिसाब से यह गाड़ी का एक आउटस्टैंडिंग जो एक फीचर है वो इसकी हेडलाइट्स है। एक्सीलेंट थ्रो है, एक्सीलेंट रीच है इसकी हेडलाइट्स की, बहुत ही ब्राइट है। और जो 80 के बाद इनमें ये ऑटो बूस्ट का सिस्टम है। 80 किलोमीटर/आवर की स्पीड से जैसी गाड़ी ऊपर जाती है तो हेडलाइट्स में ऑटो बूस्ट का फीचर है, जिससे वो हेडलाइट्स का थ्रो और बढ़ा देती है। टर्न सिग्नल वाली भी लाइट है कि जब आप गाड़ी को टर्न करते हैं तो अपने आप ये फॉग लैम्प की मदद से एक जो आपका ब्लाइंड स्पॉट होता है वहाँ पे भी आपको लाइट का थ्रो आ जाता है और देखने में उतनी परेशानी नहीं होती। हेडलाइट्स आफ्टर 80 they will boost
चलते हैं गाड़ी के अंदर। और AX7L का एक ये जो एक्स्ट्रा फीचर आता है कि चाबी मेरी जेब में है लेकिन स्टिल इट विल गेट अनलॉक्ड, है ना। सीट अपने आप सबसे लास्ट पोजीशन पे चली आती है, सो दैट आई गेट अ गुड स्पेस टू गेट इन एंड दिस डज नॉट, पैर में नहीं आता है। और अपने आप इसमें यहाँ पे मेमोरी फंक्शन सीट्स आती हैं 3, आप अपनी सेटिंग सेव कर सकते हैं। तो 1 पे बात करते हैं इस गाड़ी के सस्पेंशन के ऊपर। तो कम्प्लीटली 4 व्हील इंडिपेंडेंट सस्पेंशन इसमें महिंद्रा ने दिया है, जो यूजुअली कार्स में होता है। पीछे मैकफेयरसन का स्ट्रट होता है जो आपस में लिंक होता है, पर इस गाड़ी के चारों व्हील के इंडिपेंडेंट सस्पेंशन है मतलब। और जिसका आप देखिए इस रोड पे हम ड्राइव कर रहे हैं, जो कि काफ़ी ख़राब पैच है ना। सस्पेंशन नॉइस की जो बात करते हैं लोग कि हाँ XUV700 में सस्पेंशन नॉइस का इशू है, तो वो बात गलत नहीं है। इस गाड़ी में सस्पेंशन नॉइस का इशू है, लेकिन मैं उसको एक इशू नहीं कहूँगा कि वो एक इशू है। कोई ऐसी चीज़ नहीं है वो जिसके साथ यू कांट लिव विद इट डेली टू डेली आपकी रनिंग में। अभी इस रोड पे भी जा रहे हैं तो ऐसा कोई नॉइज़ नहीं आ रही है। हाँ, आप बहुत ही कोई हार्ड पैच होता है उसको स्पीड में हिट करेंगे तो सस्पेंशन नॉइज़ है। सस्पेंशन गाड़ी का काफ़ी कंफर्टेबल है, पहाड़ों पे भी इसको ड्राइव किया, प्लेन रोड्स पे ड्राइव किया। स्टेबिलिटी जो वो सस्पेंशन इस गाड़ी को प्रोवाइड करता है, गाड़ी की जो टॉप स्पीड की आपने वीडियो देखी है जिसमें मैं बताया गाड़ी कितनी स्टेबल चल रही है, मनूवर भी हो जाती है गाड़ी इवन 200 प्लस स्पीड पे। सो दैट्स अ बिग थिंग। सस्पेंशन में ऐसे कोई इश्यूज नहीं है इस गाड़ी। बाकी फीचर्स के मामले में महिंद्रा ने बहुत ही लाजवाब काम किया है। अबव द स्टैंडर्ड जो अबव द सेगमेंट गाड़ियां हैं, जैसे महिंद्रा सुपर, जो टोयोटा की फॉर्च्यूनर हो गई या फोर्ड की एंडेवर हो गई, उसमें भी ऐसे फीचर्स नहीं आते हैं जो इस गाड़ी में, जैसे ऑटो इमरजेंसी ब्रेकिंग है, एडास के फीचर है, जो कि अब गाड़ियों में आने लगे हैं हुंडई ट्यूसन। और इसमें OTA अपडेट्स का भी इस गाड़ी में ऑप्शन है कि बिना सर्विस सेंटर जाए ओवर द ईयर गाड़ी में आप अपडेट्स आ सकती है। जैसे ये एक फीचर अपडेट आई है इस गाड़ी में जो कि OTA अपडेट आई है। पहले जब मैंने गाड़ी ली थी तब ये इसमें नहीं थी। जो इसकी माई कनेक्ट एड्रीनॉक्स ऐप है वो भी काफ़ी हेल्पफुल रहती है, जिससे सारे फीचर्स आप गाड़ी के कंट्रोल कर सकते हो। कहीं भी बैठे हुए आप गाड़ी से दूर हो तो भी आप गाड़ी को लॉक अनलॉक कर सकते हो। अगर आपको कुछ सामान मंगवाना है, आप अपने अपार्टमेंट में ऊपर बैठे हुए हो, तो ये काफ़ी यूज़फुल फीचर है इस गाड़ी का। बाकी इसका आप इंफॉर्मेशन क्लस्टर देख सकते हैं, इसमें सारी इंफॉर्मेशन आती है। नेविगेशन इसमें इनबिल्ट है गाड़ी के अंदर। ये बटन को लॉन्ग प्रेस होल्ड करने से नेविगेशन का आपका लेआउट चेंज हो जाता है और ये पूरा ऐसा नेविगेशन आ जाता है। वापस 1 प्रेस पे आप उसी मेन्यू पे वापस भी आ सकते हो। हिल डिसेंट कंट्रोल इसके अंदर है, जो कि बहुत ही ज़्यादा मुझे काम का एक फीचर लगा। आप जब पहाड़ों पे जाते हो, आप डिसेंड कर रहे होते हो नीचे, आपको कंटिन्यूसली क्लच ब्रेक करना पड़ता है, पर हिल डिसेंट कंट्रोल अगर आपकी गाड़ी में है तो आप सिर्फ उसको एक्टिवेट कर दीजिए, गाड़ी को न्यूट्रल पे छोड़ देंगे तो गाड़ी थोड़ी थोड़ी रफ्तार में अपने आप से चलती रहेगी और सिर्फ ब्रेक की सहायता से उसको आप कंट्रोल कर सकते हैं। और बहुत से छोटे छोटे फीचर हैं जो एक प्रोडक्ट को एक बहुत ही कंप्लीट प्रोडक्ट बनाते हैं। जैसे एक ये ऑटो वाइपर का फीचर महिंद्रा ने दिया। यूजुअली हमें इसको पुल करना पड़ता है, पर जस्ट विद द प्रेस ऑफ 1 वाइप देखिए आप कितना अच्छे से ये विंड स्क्रीन को क्लीन करता है। तो एक इसका जो 360 कैमरा का फीचर है, जिसमें हमें फ्रंट कैमरा एंड रियर कैमरा, यहाँ से हम साइड्स भी देख सकते हैं, ये लेफ्ट साइड, राइट, फ्रंट एंड रिवर्स। ओके, सो अभी जैसे मैं रिवर्स में जा रहा हूँ, सो रिवर्स इनपुट ये है, ठीक है। अब आगे आप देख सकते हैं कि मेरे को कुछ दिख नहीं रहा है, लेकिन जस्ट बिकॉज ऑफ द फ्रंट कैमरा मेरे को पता है कि गाड़ी को कहाँ तक जाना है। सो अगेन इन रिवर्स एंड फ्रंट व्यू। सो ये 15 किलोमीटर की स्पीड तक रहता है और जैसे 15 आप पहुंचेंगे सो इट विल ऑटोमेटिकली टर्न ऑफ। आते हैं गाड़ी के माइलेज की तरफ। तो हाईवे पे इस गाड़ी से मैंने 18, 19, 20 तक का भी माइलेज अचीव किया है। सिटी में बम्पर टू बम्पर ट्रैफिक में कानपुर जैसे शहर में 10, 11 का माइलेज मिलता है। अभी हम हाईवे पे चल रहे हैं, मैं दिखाता हूँ आपको गाड़ी क्या माइलेज दे रही है। व्हीकल की फ्यूल इन्फो में जाते हैं। ओह, सरप्राइजिंगली अभी गाड़ी 21 का माइलेज दे रही है, क्योंकि हम लोग काफ़ी देर से एक एवरेज स्पीड मेंटेन कर रखी है हमने। तो ऐसा नहीं है कि गाड़ी का माइलेज बहुत ख़राब है। अगर आप इसको अभी जिप मोड में चल रही है, सबसे कम पावर ले रही है ये, तो इसलिए अभी ये 21 का माइलेज दिखा रही है। बात करते हैं गाड़ी के इंटीरियर प्लास्टिक क्वालिटी की। तो
कोई ऐसी खास निराशा नहीं है अभी तक इसको, इस गाड़ी के जो 13,000 किलोमीटर का एक्सपीरियंस है, अभी तक कहीं ऐसी कोई रैटलिंग की नॉइज़ नहीं आ रही है इस गाड़ी के प्लास्टिक पैनल से। बस थोड़ा सा ये है जो इसका ऑल वाइट इंटीरियर दिया है महिंद्रा ने, उसकी वजह से इट इज़ वेरी टफ टू मेंटेन। ये गाड़ी है जो इसको आप हर समय साफ रखने के लिए, इसको एक कठिन काम है इस गाड़ी को उस मार्ग पे मेंटेन रखना। तो बात करते हैं अब इस गाड़ी के डिसएडवांटेजेस की। ऐसे कोई बहुत बड़े डिसएडवांटेजेस मुझे इस गाड़ी में नहीं लगे जिसकी वजह से कि ये गाड़ी को ड्रॉप किया जाए। जो इसके सेंसर्स और एड्रीनॉक्स, जो इनका ये सॉफ्टवेयर सिस्टम है, इसका जो कैलिब्रेशन का मुझे एक इसमें दिक्कत लगी कि बहुत ही थोड़ा बगी इंटरफेस है। कभी कभी इसकी स्क्रीन ब्लैंक हो जाएगी या रेड लाइंस आने लगेंगी। तो इस चीज़ से महिंद्रा को काम करना था। अगर ये गाड़ी की जितनी इन्होंने मार्केटिंग करी है और जितना इसको हाइप दी है, तो अगर ये सारे फीचर्स, ये सारे इश्यूज ना होते तो एक और कस्टमर के लिए अच्छा एक्सपीरियंस होता। यही सेम इशू XUV 500 के जो इनिशियल बैचेस थे उनमें भी रहा था। उम्मीद थी इस बार लोगों को, रिव्यूअर्स को, कि महिंद्रा इन सब पे काम करेगी। काम किया महिंद्रा ने, लेकिन स्टिल इश्यूज है। एक जैसे इस गाड़ी में मेरे साथ जो एक प्रॉब्लम आई थी, इसमें जो आपका AC वेंट्स की बाई डायरेक्शनल मोटर होती है, उस मोटर का काम क्या होता है, जो हम यहाँ से मोड चेंज करते हैं सारे, मान लीजिए ये मोड है या ये इस पे आ गया, तो ये मोटर अपने आप चलते चलते काम करना इसे बंद कर दिया था, और AC, जिसकी वजह से सिस्टम मेल फंक्शन हो गया था, जो महिंद्रा ने गारंटी में अपने आप चेंज करके दी। और तो मैं मतलब मुझे ये लगता है कि अगर ये सारे इश्यूज ना आए तो एक और ये अच्छा एक्सपीरियंस कस्टमर के लिए होगा। और बात करते हैं अगर क्या चीज़ें मुझे इस गाड़ी में कमी महसूस होती है, तो एक सबसे बड़ी जो कमी है कि इतने पैसे देने के बाद भी मुझे रात में और दिन में करना पड़ता है ऑटो डिमिंग IRVM की। बहुत ही कमी खलती है इस गाड़ी में। वेंटिलेटेड सीट्स भी महिंद्रा दे सकती थी। होपफुली आगे जो ये अपडेट देंगे या कुछ लाएंगे उसमें ये सारे फीचर्स को इंक्लूड करा जाएगा महिंद्रा की ओर से। तो ओवरऑल इस वीडियो को समराइज करते हैं, और इस गाड़ी का एक्सपीरियंस मैंने आप सबके साथ शेयर कर ही दिया है। इस गाड़ी का एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा है। कुछ थोड़े बहुत से ऐसे फ्लॉज हैं जो ना रहते तो फ्लॉलेस एक्सपीरियंस होता, पर जैसे कि लाइफ में कोई चीज़ भी फ्लॉलेस नहीं हो सकती है, तो यू हैव टू लिव विद दीज थिंग्स एंड इश्यूज। हाँ, महिंद्रा का सर्विस एक्सपीरियंस जो है वो मैं चाहता हूँ थोड़ा और अच्छा हो। जो मुझे कभी सर्विस सेंटर पे ले जाता हूँ गाड़ी, तो जो थोड़ी दिक्कतें फील होती है, वो एक्सपीरियंस महिंद्रा और अच्छा कर सकता है। ओवरऑल अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, सब्सक्राइब एंड कमेंट करें।